सूखी खांसी होने पर आप घर पर ही कॉफ सिरप बनाएं और इसका सेवन करें। 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच अदरक का फ्रेश रस लेना है और थोड़ा सा हल्दी का पाउडर मिक्स करके इसको पीना है। दिन में 3 से 4 बार पीजिए, या तो फिर जब भी ज्यादा खांसी हो इस टाइम पर भी पिया जा सकता है। ये आपको गले में खराश को कम करेगा, कफ की दिक्कत भी खत्म हो जाती है और सूखी खांसी में काफी ज्यादा अच्छे से काम करता है। तो इसमें कोई केमिकल रिएक्शन का चांस भी नहीं रहेगा। अगर आपको सूखी खांसी हो तो इस तरह से हमेशा घर पर ही कॉफ सिरप बनाओ और इसका सेवन करें।